Good morning, students. I hope so you all are practicing very well. And in the previous classes, we have completed a poem, A Thing of Beauty is a Joy Forever. Today, there is a session to discuss the literary devices or question answers in that poem. So students, I hope so you must be preparing very well about The Thing of Beauty. Students, yesterday also on and in every video, I am regularly sending or saying this, please and please give me the feedback. Either the positive feedback or negative feedback, but even then also, I am not finding feedback with you people. It seems that you people are not watching the video. That seems this only, because if you would be watching, so you must be replying there, but I don't find that anybody is watching the video. So students, that is your problem then. If you are watching the video, even then also you are not replying, or if you are not watching the video and if you are getting or what are you not getting, that will be your own problem then, students, because this session, especially those who are in the board classes, they can't take the risk, because God knows from when we will have the face-to-face classes and how late will it be, and what will be the scenario even after that also. So students, you are preparing, you are creating problem for you. We are here, let's discuss, let's talk about this. What are you getting and what are you not getting? So keep on discussing with us as students, but you are not discussing. So if you are not replying anything else, that means you are getting or you are not neither interested. Maybe that can also be the reason, but whatsoever is the reason, please let us reply. Let us know what are you thinking, what are you getting and what are you not getting. So hope so that you will reply afterwards. Okay, so students, I hope so, because in comments I don't find any problem. Nobody have asked anything to me. It means either you are getting everything or you are not getting anything, and you are not interested even to ask if you are not getting anything. So problem is yours. Agar aapko sab kuch samajh aa raha hai, tab to theek hai, tab to koi issue nahi hai. या तो आपको सभी कुछ समझ आ रहा है तो आपको कुछ पूछना ही नहीं है, और या तो आपको कुछ भी नहीं आ रहा है समझ में तो फिर आपको इंटरेस्ट ही नहीं है और पूछना भी नहीं है. दैट इज अप टू यू. और अगर किसी को हेजिटेशन हो रही है पूछने में, तो वो भी आई डोंट अंडरस्टैंड कि इसमें हेजिटेशन जैसा कुछ नहीं है. अगर आपको कुछ नहीं क्लियर हो रहा है तो आप कमेंट में लिख के दीजिए. अगर आपको ग्रुप में इंसल्ट फील हो रहा है भेजने में, तो आपके ही ग्रुप में मेरा नंबर भी ऐड है, आप उसमें पर्सनल नंबर पर व्हाट्सअप करके आप भेज सकते हैं कि मैम ये इशू हो रहा है या ये प्रॉब्लम हो रही है या ये प्रॉब्लम नहीं हो रही है. तो जो भी आपकी प्रॉब्लम्स है, यू प्लीज कीप ऑन राइटिंग इधर पर्सनली इफ यू वांट टू सेंड, और इन ग्रुप एज पर योर चॉइस, और इन यूट्यूब चैनल आल्सो, दैट इज अप टू यू. बट वेयर सो एवर यू आर डूइंग, प्लीज कीप ऑन सेंडिंग योर फीडबैक. एवरी डे वी आर रिक्वेस्टिंग, एवरी डे वी आर एडवाइजिंग यू. दिस फीडबैक इज नॉट फॉर अस, दिस फीडबैक इज फॉर यू. फॉर अस ऑल्सो इट इज लाइक वी विल गेट टू नो हाउ मच यू आर गेटिंग और हाउ मच यू आर नॉट गेटिंग. और आपके लिए इसलिए है कि एटलीस्ट हम, एटलीस्ट आपको कुछ प्रॉब्लम होगी तो आप पूछ सकते हैं कि कुछ प्रॉब्लम है नहीं है और वट सो एवर. बट अगर आप नहीं पूछ रहे हैं, कोई फीडबैक नहीं दे रहे हैं, तो इसका मतलब सीधे सीधे से ये है कि आपको या तो बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा है या समझ आ भी रहा है तो यू आर नॉट इंटरेस्टेड एट ऑल टू अस. चलो नो प्रॉब्लम, बट आई एम जस्ट एज अ ट्रेडिशन फॉलोज ऑन, आई एम कंप्लीटिंग द क्वेश्चन आंसर्स ऑल्सो ऑल टूगेदर. Let's talk about the literary devices. Literary devices, examples are given there basically. Entire poem, the only literary devices which is probably found, that is metaphor. Let me explain you first ki metaphor hota kya hai. Metaphor ek direct comparison hai. Direct comparison means hum kisi aur object ko rakke compare nahi karte hain kisi ko. Supposing we say koi, agar koi bahut brave hai to hum uske liye kehte hain you are the tiger of the class. टाइगर सिंबल है ब्रेवरी का. और अगर हम सीधे सीधे किसी को अगर हम टाइगर बुला रहे हैं या टाइगर कह रहे हैं, तो इट मीन्स हम उसको डायरेक्टली कंपेयर कर रहे हैं टाइगर के साथ, बिकॉज टाइगर एक ब्रेवरी का सिंबल है, तो हम उसकी तारीफ कर रहे हैं कि आप बहुत ब्रेव हैं. क्लियर? इन द सेम मैनर अगर थिंग ऑफ ब्यूटी है वो जॉय, अ थिंग ऑफ ब्यूटी जॉय फॉर एवर. इसमें थिंग ऑफ ब्यूटी को सडनली हम हमेशा का जॉय बता रहे हैं, हम कंपेयर नहीं कर रहे हैं, कुछ नहीं कर रहे हैं, लेकिन अपने आप में एक मेटाफर यूज कर रहे हैं कि एक थिंग ऑफ ब्यूटी जॉय है. और फिर उस मेटाफर को हम डिफरेंट डिफरेंट एग्जांपल से डिनोट करते हैं,
वो आपने सारी की सारी पोयम में आपने पढ़ा होगा, समझा होगा, होप सो. अगर आपको अभी भी प्रॉब्लम है तो दोबारा से फर्स्ट वीडियो से टिल लास्ट आज तक का वीडियो आप देख सकते हैं, सेव करके रख सकते हैं, सुन लीजिए उसे बार बार. तब भी नहीं समझ आ रहा है तो प्लीज कीप ऑन आस्किंग इन द कमेंट बॉक्स, तो आपको शायद क्लियर हो जाए. ओके, सो लेट्स टॉक अबाउट द क्वेश्चन आंसर्स. टेक्सुअल क्वेश्चन ही ले रही हूं मैं अभी, बिकॉज स्टैंजा वाइज, जैसे एक और मैंने आप लोगों से बोला था कि जैसे जैसे स्टैंजा शुरू हो रहे हैं या जैसे जैसे जिस जिस दिन भी हम जो जो चीजें कंप्लीट कर रहे हैं, आप उन दिनों का, यानी कि सपोज फोर लाइन अगर हमने कंप्लीट की है, तो उन फोर लाइन्स को आप अपनी लैंग्वेज में अपने हिसाब से, जो आपको समझ आया है वीडियो देखने के बाद, उसको आप लिखें. उससे आपको याद रहेगा कि आपको क्या समझ आया और आपको उस दिन क्या क्लियर हुआ. और जब आप लिखेंगे इस तरह का, जब आप एक्ट करेंगे, जब आप लिखेंगे, तभी आपको क्लियर हो पाएगा कि आपको कुछ आ रहा है या नहीं आ रहा है, या आपको कहीं प्रॉब्लम है लाइन में या नहीं है. अगर आप वो एक्ट नहीं कर रहे हैं तो अगेन आई वुड लाइक टू से इट इज टोटली अप टू यू कि आप क्या कर रहे हैं और क्या नहीं कर रहे हैं. दैट इज अप टू यू. ओके स्टूडेंट, लेट्स हैव अ लुक ऑन द क्वेश्चन आंसर्स. लिस्ट द थिंग्स ऑफ ब्यूटी मेंशन इन द पोएम. आई थिंक बहुत सारी हैं, ठीक है. गार्लैंड हो गया आपका, ग्रीन फॉरेस्ट की बहुत सारे चीजें हैं, फिर माइटी डेड है, एंडलेस फाउंटेन है. इफ यू विल गो थ्रू तो बहुत सारी चीजें लिस्ट आउट आप कर सकते हैं कि दीज आर द थिंग ऑफ ब्यूटी और एग्जाम्पल्स ऑफ थिंग ऑफ ब्यूटी विच हैज बीन गिवन बाय जॉन कीट्स. आफ्टरवर्ड्स लिस्ट द थिंग्स दैट कॉज सफरिंग एंड पेन. ऐसी कौन सी चीजें हैं जो हमें दुख देती हैं या दर्द देती हैं. तो सिंपली इन ह्यूमन नेचर, हमने, अगर आपको याद हो तो हमने सेकेंड वीडियो में, थर्ड वीडियो में आई थिंक इसको हमने डिस्कस किया था कि इन ह्यूमन नेचर है, डर्थ ऑफ नॉबल नेचर है, ये सब क्या है, कॉजेज ऑफ पेन है हमारे डे टू डे लाइफ में. आफ्टरवर्ड्स व्हाट इज द लाइन, देयरफॉर आर वी ब्रीथिंग अ फ्लारी बैंड टू बाइंड अस टू अर्थ सजेस्ट टू यू. वी आर ब्रीथिंग अ फ्लारी बैंड, वी आर ब्रीथिंग, ब्रीथिंग इन सर्कलिंग आई टोल्ड यू, अ फ्लावरी बैंड टू गाइड अस, टू बाइंड अस टू अर्थ. इट मीन्स हम एक फ्लावरी बैंड से अपने आप को बाइंड कर रहे हैं इस अर्थ से. इट मीन्स थिंग ऑफ ब्यूटी हमें इंस्पायर कर रही है कि हम और अच्छे से जिए, इंस्पायर्ड होके जिए, और हम अपने दिमाग से निराशाओं का जो बोझ है वो हटा दें. दैट्स व्हाट देयर. ओके, व्हाट मेक्स ह्यूमन बींग्स लव लाइफ इन स्पाइट ऑफ ट्रबल्स एंड सफरिंग, थिंग ऑफ ब्यूटी. अगर आपकी लाइफ में थिंग ऑफ ब्यूटी हो तो चाहे कितनी भी ट्रबल है, कितनी भी सफरिंग है, आप सब कुछ झेल जाएंगे और आराम से आगे बढ़ लेंगे. वाई इज ग्रैंडियर एसोसिएटेड विद द माइटी डेड. माइटी डेड जब एक ब्रेव स्टोरी, कल भी हमने डिस्कस किया था, माइटी डेड मतलब शक्तिशाली डेथ, किसी की ऐसी प्राउड डेथ जिसको सुनकर देखकर हम खुद प्राउड फील करते हैं और इंस्पायर फील करते हैं कि हम भी ऐसा ही कुछ करें, तो वो भी एक थिंग ऑफ ब्यूटी है. और ग्रैंडियर इसीलिए एसोसिएटेड है बिकॉज वो बहुत ग्रैंड डेथ है, ब्रेव डेथ है, ब्रेव एक्ट है और ब्रेव डेथ है. दैट्स व्हाट देयर. आफ्टरवर्ड्स डू वी एक्सपीरियंस थिंग्स ऑफ ब्यूटी ओनली फॉर शॉर्ट मोमेंट्स और डू दे मेक अ लास्टिंग इंप्रेशन ऑन अस. ऑब्वियसली लास्टिंग इंप्रेशन बिकॉज इट नेवर पासिंग इन थ्रू नथिंगनेस. अगर सेकेंड लाइन आपको याद हो कि वो कभी खत्म नहीं होती बल्कि वो और ज्यादा बढ़ती रहती है. मैंने डैफोडिल्स का एग्जाम्पल देके भी आपको समझाया था. तो अगर किसी को भी कुछ भी प्रॉब्लम है तो अगेन आई एम टेलिंग कीप ऑन आस्किंग. आफ्टरवर्ड्स व्हाट इमेज डज द पोएट यूज टू डिस्क्राइब द ब्यूटीफुल बाउंटी ऑफ द अर्थ. बहुत सारी इमेजेस उसने, ब्यूटीफुल बाउंटी, गार्लैंड है फूलों का, और उसके बाद पूरा ग्रीन वर्ल्ड है, ट्रीज यंग ओल्ड, और शीप, और कूलिंग कॉवर्ड, फेयर मस्करोज ब्लूम्स, एंडलेस फाउंटेन, ये सब क्या है, इमेजेस हैं जो पोएट ने यूज की हैं ब्यूटी नेचर की या थिंग ऑफ ब्यूटी की डिस्क्राइब करने के लिए. सो स्टूडेंट्स, ये कुछ टेक्सुअल लाइंस थी. इन स्पाइट ऑफ दैट आप पैराग्राफ वाइज आप कुछ एक्सप्लेन कर सकते हैं. आई विल बी सेंडिंग यू सम क्वेश्चंस जो एक्सट्रैक्ट पे बेस्ड है. आज हमारी पहली पोएम खत्म हुई है, मैं कुछ क्वेश्चंस आपको कॉम्प्रिहेंसन एक्सट्रैक्ट के अकॉर्डिंग आपको भेजूंगी. आप उसको सॉल्व करने की कोशिश करना और इसके जो क्वेश्चन आंसर्स है वो अपनी फेयर नोटबुक में आज की डेट डाल के आप फेयर आउट कर लीजिए, बिकॉज दिस पोएम इज ऑलमोस्ट ओवर फ्रॉम हेयर. सो स्टूडेंट्स, अगेन आई एम रिक्वेस्टिंग यू टू प्लीज कीप ऑन गिविंग फीडबैक. सो दैट्स ऑल फॉर दिस वीडियो. एंड स्टूडेंट्स, फॉर टुमारो वी विल स्टार्ट द रोड साइड स्टैंड. सो हैव अ लुक, एक बार उसको रीड आउट कर लेना, स्टैंडर्ड्स को समझ आए ना आए दैट डजंट मैटर. बट ये एक ट्रेंड होना चाहिए हर एक स्टूडेंट की लाइफ में
कि पढ़ाने से पहले एक रीडिंग, पढ़ते समय तो हो ही रही है और पढ़ने के बाद भी एक रिविजन। अगर 3 बार वो रिविजन करता है तो ऑब्वियसली वो चीज़ों को आसानी से भूलता नहीं है। सो दैट्स ऑल फ्रॉम हेयर, थैंक यू वेरी मच।